क्या आपको भी फनी वीडियो देखना पसंद है तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आज हम मीम रिव्यू करने वाले। चलो भाई की गाड़ी टूट गई, भाई से गुस्सा बर्दाश्त नहीं हो पाया। भाई ऐसा कौन सा गुस्सा था? इसलिए कहते हैं दूसरों की लड़ाई देखना बंद करो। भाई सदमे में चला गया। क्या आप लोगों को पता है चोर से चोरी कैसे करते हैं? चोर से चोरी। भाई को कुछ और ही पकड़ा दिया। क्या तुमने कभी भैंस पानी में जाते हुए देखी है? तो चलिए अब दिखाते हैं। बारिश इतनी ज्यादा थी कि सड़कें टूट चुकी हैं, पेड़ सड़कों पर गिरे हुए हैं और लोगों का जीना मुश्किल हो गया है। गई भैंस पानी में। भाई ने क्या बेस्ट रूल फॉलो किया है? दिखाना था लाइसेंस, दिखा दे रील। अबे ये रील तो देख। अबे लाइसेंस लाइसेंस लाइसेंस। मगरमच्छ ने चाचा की फाड़ के रख दी। अरे भाई यहाँ पे मछली मत पकड़। क्यों? यहाँ पे मगरमच्छ रहता है। मगरमच्छ रहता है? पूरा बचपन खत्म कर दिया इसी नदी में। हेलो। वो लगा लो। वो लगा लो। अरे चिकने चलता है क्या? इतनी सी है। इतनी सी क्या है? तो अपनी खुद की शक्ल से डर गया।